कभी सोचा है कि तुम जिस प्लेन पर बैठकर उड़ रहे हो उस पर अगर आसमान से खतरनाक बिजली गिर जाए तो क्या होगा? क्या तुम्हारा प्लेन क्रैश हो जाएगा? तो चलो बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर तुम प्लेन उड़ाने वाले पायलट नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक नॉर्मल इंसान है, कोई पायलट नहीं। तो देखो, एरोप्लेन की जो बॉडी होती है वो बनी होती है एल्यूमिनियम नामक एक खास मेटल से, जो इलेक्ट्रिसिटी का एक सबसे अच्छा कंडक्टर होता है। और इसीलिए अगर प्लेन पर बिजली गिरती है तो वो प्लेन के पूरे बॉडी पर फैलकर बाहर निकल जाती है। यानी बिजली गिरने से प्लेन को कोई भी नुकसान नहीं होता। लेकिन फिर भी आजकल के प्लेन में एक्स्ट्रा प्रोटेक्टिव लेयर लगाए जाते हैं फॉर दिस